हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑल गवर्नमेंट एग्जाम। तो फ्रेंड्स, रेलवे में जो वैकेंसी निकली है ग्रुप डी की 1,03,000 से भी ऊपर, तो उसकी फुल डिटेल मैं आपको बताऊंगा आज। तो इस वीडियो को पूरी देखें। तो डेट ऑफ पब्लिकेशन 23/2/2019 है। तो इसकी रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट हो गई है 12/3 से स्टार्ट हो गया और क्लोजिंग डेट है जो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं 12/4/2019 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। और ये आप फीस अपनी ऑनलाइन भी जमा करा सकते हैं, एसबीआई चालान से या पोस्ट ऑफिस चालान से भी जमा करवा सकते हैं। और इसकी जो डिटेल वैकेंसी बताई गई है सेंट्रल रेलवे वगैरह, नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, साउथ सेंट्रल रेलवे, ये आप देख सकते हैं। इस वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं किस जोन में कौन कौन सी वैकेंसी और कितनी वैकेंसी निकली है। और इसमें असिस्टेंट इसमें असिस्टेंट पॉइंट्समैन 14,870 वैकेंसी है। असिस्टेंट ब्रिज की 913 है। ट्रैक मेंटेनर ग्रेड 4 की है 40,721 वैकेंसी। और वैकेंसी तो इसमें जो होगा विजुअली मेडिकल भी होगा आपका विदाउट ग्लासेस। अगर आपको चश्मा नहीं लगा तो आपको बहुत लाभ मिलेगा इस वैकेंसी में, तो आप देख सकते हैं। और इसमें छूट बताई गई है, ओबीसी के लिए 3 साल की छूट है, SC ST के लिए 5 साल की छूट है, तो देख सकते हैं। 18 से 33 साल की उम्र वाले बढ़ सकते हैं इसको। और इसकी फीस बताइए 500 रुपये, और SC ST के लिए 250 रुपये है। 250 की 250 वापस आ जाती है आपके अकाउंट में, और 500 को जो बढ़ते हैं ओबीसी और जनरल वाले उसके 400 रुपये अकाउंट में आ जाते हैं। अकाउंट्स नंबर वगैरह भर देना फॉर्म फिल करते समय। और आप अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे वैकेंसी के बारे में। तो इसका जो एग्ज़ाम होगा 90 मिनट का एग्ज़ाम होगा। इसका टोटल क्वेश्चन 100 हो गए। जनरल साइंस, मैथ, जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग आएगी, जीके आएगी, करंट अफेयर्स आएंगे इसमें। मैथ, ये आपका सिलेबस दे रखा है क्या कुछ आएगा इसमें। और जो पहले वैकेंसी निकली थी वैसे ही इसका फिजिकल होगा। 35 kg को वेट लेकर चलना है 100 मीटर तक 2 मिनट के अंदर अंदर। और रनिंग है 1,000 मीटर 4 मिनट में 15 सेकेंड। और इस पेपरों में नॉर्मलाइजेशन होगा। और ये जो आईडी चाहिए आधार कार्ड, वोटर कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड, पासपोर्ट चल सकता है आपका। जब एग्ज़ाम देने जाओ तो ये साथ में लेकर जाना होता है। ये अलग अलग जोन बताए गए हैं, जोन के हिसाब से आपने ये अप्लाई करनी है। एक बार जो जोन सेलेक्ट कर लिया उसके बाद वो दोबारा सेलेक्ट आप नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते जोन को। थैंक यू वाचिंग यूट्यूब चैनल ऑल गवर्नमेंट एग्ज़ाम। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो इस पोस्ट की डिटेल जान सके। ये फुल डिटेल बताई गई है, आप ये PDF डाउनलोड करके देख सकते हैं।